हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं देवनाथ यादव, हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। तो आज का वीडियो ये है कि फोर्ड एक्सपीडिशन का जिसका मिसिंग कर रहा है, इंजन मिसफायर है और उसको मैंने खोलने जा रहा हूँ। आप लोग देख सकते हो क्या फॉल्ट है। इसको अंदर खोलना पड़ेगा, अंदर का कोई प्रॉब्लम हुआ है या स्प्रिंग टूट गया है या स्प्रिंग निकल गया है या पिस्टन रिंग या कुछ वगैरह वगैरह, इसका तो फॉल्ट ज़रूर है अंदर में। तो खोलने जा रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो। ये दोस्तों, तो आप लोग देख रहा है ये है फोर्ड एक्सपीडिशन का, जिसका मैंने अभी टैपिट कवर खोलने जा रहा हूँ क्योंकि इसमें मिसफायर है। 4 नंबर में जो इधर लास्ट का है 4 नंबर, उस पर मिसफायर आ रहा है, कंप्रेसर नहीं बन रहा है, इसलिए खोलने जा रहा हूँ। टैपिट खोल के देखता हूँ क्या प्रॉब्लम है और उसके बाद मैं आप लोग का दूसरा वीडियो भी अपडेट कर लूँगा। तो हेलो दोस्तों, आप लोग देख सकते हो एक्सपीडिशन का मैंने टैपिट कवर खोला, उसके अंदर से स्प्रिंग बाहर आ गया है, देखो। और ये आकार आर्म है, ये भी कैसे बुरी तरीके से घास दिया, ये देखो। इसके साउंड बहुत पहले से आ रहा था, लेकिन इसको ये चिड़िया को नहीं बदल रहा था। चिड़िया अगर बदल देता तो अच्छा हो जाता। उसका लगा पूरा बाहर आ गया है, पकड़ो तो रे भाई, ये पूरा बाहर आ गया है। और इसको अंदर से देखो, आप लोग देख रहा है, ये रहा इसका कैम का कैसे बुरे तरीक़ा से घस दिया है। इसका पहले से चिड़िया का साउंड आ रहा था, लेकिन इसने रिप्लेस नहीं करवाया। थोड़ा सा गलती के लिए अभी सिलेंडर हेड खोलो, अभी देखो इसको, ये है। और ये जो रहा आपका, इसका पकड़ ऐसा रहा है तार का, ये जो नीचे देख रहा है आप, ये नीचे वाला ये वाल है। इसका नसीब अच्छा था कि ये वाल नीचे नहीं गिरा। अगर नीचे गिर जाता ना तो इसका पिस्टन को भी तोड़ सकता था, फोड़ सकता था, स्क्रैच लग सकता था। देखो ये लेकिन ये फ़िलहाल नहीं गया है नीचे, बस सिलेंडर होल खोल के ठीक हो जाएगा, देखो बस। लेकिन एक काम सब तो बदलना पड़ेगा अभी, क्योंकि बहुत ईटिंग कर दिया है। चलो अगले वीडियो में आपको अपडेट देता रहूँगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आप लोग को सब्सक्राइब करने से पूरा हमारा वीडियो आप लोग तक पहुंचता रहेगा। तो ये रहा फोर्ड एक्सपीडिशन का, ये देखो अभी इसको खोल दिया हूँ, टेबिल कवर उभर सब चीज़। और इसका हेड खोलने जा रहा हूँ। हेड खोलूँगा तो मैं प्रॉब्लम आप लोग का दिखाऊँगा। देखो ये फोर्ड एक्सपीडिशन का कैसा हो गया इसका वाल। इसीलिए मैं बोल रहा था पहले इसी कि इसका वाल का प्रॉब्लम है मुमकिन। खोलो, देखो वाल का, देखो कैसे इसका लगता है लग छूट गया है ऊपर से। और लास्ट में मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा आप लोग।